أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله حضرات گرامی آداب و حقوق کے سلسلہ وار دروس میں آج ہم لوگ معلوم کریں گے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آداب و حقوق کیا ہیں. حضرین گرامی، اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا فرمایا اور انسانوں سے کیا کچھ چاہتا ہے اس کو برگزیدہ بندے انبیاء اور رسول کے ذریعے سے انسانوں تک پہنچاتا ہے. لہذا اللہ تعالیٰ کی باتوں کی تعظیم اور ادب میں یہ داخل ہے کہ اللہ کے برگزیدہ بندے انبیاء اور رسول کا بھی ادب کیا جائے، ان کی تعظیم کی جائے اور ان کی باتوں پر عمل پیرا ہو. اللہ تعالیٰ نے بہت سارے انبیاء اور رسول کو مبعوث فرمایا. بعض روایتوں کے مطابق، گرچہ ان روایتوں پہ کلام ہے، یہ کم و بیش 124,000، لیکن اتنے ہی نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ نے اس سے بھی زائد انبیاء اور مرسلین کو مبعوث فرمایا ہے. نبوت و رسالت کے اس سلسلے کو اللہ تعالیٰ نے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ختم کر دیا، مہر لگا دیا. آج سارے انسانوں کو چاہیے کہ تمام انبیاء و مرسلین پر ایمان ہو، مگر عمل صرف آخری نبی کے طریقے پر ہو، کیونکہ یہی آخری نبی ہے، یہی لیٹسٹ ہیں اور یہی قیامت تک رسول ہیں. لیکن ایمان سارے نبیوں پر ہوگا، عمل ان کی شریعت کے مطابق نہیں ہوگا. کیوں؟ اگر یہ سوال ہو کہ کیوں بھائی، وہ بھی تو نبی تھے، تو کیوں ان کی شریعتوں پر عمل نہیں ہوگا، تو اس کو میں عام طور سے ایک مثال کے ذریعے سمجھاتا ہوں کہ ہمارے وطن عزیز انڈیا میں اس سے پہلے 500 اور 1,000 کی پرانی نوٹ موجود تھی، جس پہ ایک وقت تک ٹرانزیکشن ہوتا تھا. لیکن آج اگر کوئی پرانی 500 اور 1,000 کی نوٹ لائے گا تو کیا اس پہ ٹرانزیکشن ہوگا؟ نہیں ہوگا. لیکن سب مانتے ہیں نا بھائی، یہ انڈیا کی پرانی نوٹ تھی. یہ ماننا گویا کہ ایمان ہے. نبیوں کے سلسلے میں جب بات آئے کہ ماننا تو ایمان ہے، تو آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک یہ سب نبی تھے، مگر ان کی شریعت پہ ٹرانزیکشن نہیں ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ ان کی ویلیڈیٹی ختم ہو چکی ہے. اب جو نئی نوٹ ہے اس پہ ٹرانزیکشن ہوگا. یہ بھی 500 لکھا ہوا ہے، وہ بھی 500 ہے، یہ بھی رسول، وہ بھی رسول، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت قیامت تک کے لیے اب ہے، لہذا عمل اسی پہ ہوگا، ایمان ہوگا کہ ہاں وہ بھی نبی تھے. تو میرے خیال سے بات آپ کو سمجھ میں آ رہی ہوگی.
प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके हुकूक व आदाब का एक किताब व सुन्नत में बयान हुआ है। सबसे पहली बात कि अल्लाह ताला ने आखिरी नबी का इतना अदब किया है जो कि अल्लाह ने किसी नबी के साथ नहीं किया। हर नबी का डायरेक्ट अल्लाह ताला ने नाम लेके पुकारा है, हर नबी का अल्लाह ताला ने डायरेक्ट नाम लेके पुकारा है। जैसे आदम अलैहि सलाम के बारे में कहा या आदम, नूह अलैहि सलाम के बारे में कुरान पढ़ी या नूह, या शोएब, या हूद, या मूसा, या हारून, या ईसा, सबका डायरेक्ट नाम लिया। लेकिन सारा कुरान आप मुताला कर लीजिए, कहीं भी अल्लाह ताला ने डायरेक्ट आखिरी नबी का नाम नहीं लिया। ये नहीं कहा कि या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नहीं कहा। जहां पर भी नबी का नाम आया, जहां पर भी नबी का नाम आया है तो रिसालत और नबुवत के मनसब के साथ आया, सिर्फ नबी का नाम नहीं लिया गया। अगर नबी का सिर्फ नाम आया है तो अल्लाह ने लाजिमी माने में वहां पर रसूल या नबी कुछ ना कुछ कहा है। जैसे अल्लाह ने कुरान में फरमाया वमा मोहम्मद इल्ला रसूल, देखिए सिर्फ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आते ही फरमाया वमा मोहम्मद इल्ला रसूल, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो रसूल है, फौरन रिसालत और नबुवत का मनसब आ गया। अल्लाह ने कुरान में कई जगहों पर इसको फरमाया, लेकिन नबी का सिर्फ नाम आया तो नबुवत और रिसालत का मनसब का जिक्र जरूर आया है, नहीं तो कहा कि या अय्युहर रसूल, ऐ मेरे प्यारे रसूल, बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक, या अय्युहन नबी लिमा तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लक, ऐ मेरे प्यारे रसूल, ऐ मेरे प्यारे नबी, ये कहा, नहीं तो बंदा कहा, बंदा कहा। अल्लाह ताला ने सबसे बड़ा मोजेजा जो अल्लाह के रसूल का अता फरमाया वह है कुरान। नुज़ूल कुरान और कुरान की हक्कानियत, जामियत और कुरान के चैलेंज को बयान करते हुए फरमाया इन कुंतुम फी गाइबिम मिम्मा नज़लना अला अब्दिना फातु बिसूरतिम मिन मिस्ली, सूरह बकरा में अल्लाह ने फरमाया अगर तुम्हें शक है उस कलाम पे जिसको हमने अपने बंदे पर नाजिल किया, मेरे बंदे यानी प्यार से अल्लाह के रसूल ने कहा, और नबी ने भी इसको पसंद किया कि मुझे अल्लाह के रसूल और अल्लाह के बंदे कहो, यही मेरे लिए मुनासिब है, तो अल्लाह ताला ने नबी का इतना अदब किया कि सारे कुरान में कहीं भी सिर्फ नाम के साथ नहीं पुकारा है, अगर नाम आया है तो नबुवत और रिसालत के मनसब के साथ कहा। मा काना मुहम्मद अबा अहदिकुम अहद मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूल अल्लाह, यहां पर भी रसूल अल्लाह का लफ्ज आया जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आया है। हज़रीन, इसीलिए अल्लाह ताला ने ईमान वालों से भी खिताब करके फरमाया ऐ ईमान वालों तुम भी अल्लाह के रसूल का अदब और रिस्पेक्ट किया करो। कितना अदब करना, अल्लाह ने फरमाया कि देखो सूरह हुजरात की इब्तदाई दो आयतें, सूरह हुजरात की इब्तदाई दो आयतें नबी के अदब और रिस्पेक्ट, नबी की इत्तिबा, नबी के हुकूक के लिए बहुत जामिया हैं, बहुत जामिया हैं। फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमु बैन यदिल्लाहि व रसूलि, ईमान वालों अल्लाह उसके रसूल से आगे ना बढ़ो, अल्लाह उसके रसूल से आगे ना बढ़ो। किसी भी बात में नबी की बात आ जाए, रसूल की बात आ जाए तो नबी और रसूल की बात से तुम आगे ना बढ़ो। दूसरी आयत में फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तरफ़ऊ अस्वातकुम फ़ौक़ सौतिन नबी, ऐ ईमान वालो तुम नबी की आवाज के सामने आवाज बुलंद मत करो, और आपस में तुम एक दूसरे को जैसे पुकारते हो ऐसे नबी को ना पुकारा करो, अगर ऐसा करोगे अंतहबतु अमालुकुम व अंतुम ला तश्उरून, तुम्हारे आमाल बर्बाद हो जाएंगे और तुम्हें एहसास भी नहीं होगा, एहसास भी नहीं होगा, आमाल बर्बाद हो जाएंगे अल्लाह के पास अगर तुमने इस तरह से किया, नबी का रिस्पेक्ट, नबी की इज्जत नहीं की। हाजरीन, नबी के अदब और हुकूक में से
पहला अदब यह है कि नबी पर हमारा ईमान होना चाहिए, नबी पर हमारा ईमान होना चाहिए, क्योंकि अगर नबी पर ईमान नहीं है, सारे नबियों पर ईमान है, जैसे ईसाइयों का होता है, सिर्फ आखिरी नबी पर ईमान नहीं है वो काफिर हो गए। नबी पर सबसे पहले ईमान, अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह नूर में, इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीन आमनू बिल्लाही व रसूली, मोमिन तो हकीकी माने में वो है जो अल्लाह उसके रसूल पर ईमान रखते हैं। और अल्लाह अकबर, सूरह आल इमरान में अल्लाह ताला ने फरमाया सारे नबियों से अल्लाह ने इकरार लिया है, आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक सारे नबियों से अल्लाह ने इकरार लिया कि तुम आखिरी नबी पर ईमान लेकर आओगे। अल्लाह अकबर, लतुमिनुन नबी, तुम जरूर बा जरूर ईमान लेकर आओगे आखिरी नबी पर। ये ऊंचा मुकाम है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। पहला हक यह है कि नबी पर हमारा कमा हक का हो ईमान हो, और ये ईमान का तकाजा है। दूसरा अदब, दूसरा हक, कि नबी की इताअत हो, नबी की इताअत और फरमा बरदारी हो, ये सबसे बड़ा हक है नबी का। क्योंकि आदमी जबान से दावा करे मैं नबी से मोहब्बत करता हूँ, नबी का रिस्पेक्ट करता हूँ, नबी का पर ईमान रखता हूँ, और नबी की इताअत ना करे, इताअत के बगैर मोहब्बत के सारे दावे सारे नारे बेकार हैं। इताअत और फरमाबरदारी इत्तबा के बगैर मोहब्बत और ईमान के सारे नारे बेकार है, बेकार है, याद रखो। क्योंकि अल्लाह तबारक तआला ने सूरह आल इमरान में फरमाया कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुमुल्लाह। उलमा लिखते हैं ये मोहब्बत की इम्तिहान की आयत है, कि नबी से मोहब्बत है उसका इम्तिहान क्या है। इस आयत में अल्लाह ने फरमाया कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह फत्तबिउनी, अगर तुम्हें अल्लाह रसूल से मोहब्बत के तुम्हें दावेदार हो तो मोहब्बत के दावे की दलील यह है फत्तबिउनी, तुम नबी की इत्तबा करो, नबी की इताअत करो, ये मोहब्बत के दावे की दलील है। और अगर मोहब्बत में तुम दावे तो करते हो लेकिन इत्तबा नहीं है तो दावा ये मोहब्बत में तुम झूठे हो। नबी से मोहब्बत के दावे और दम भरने वाले, जब अजान होती है तुम जुलूस से मोहब्बत मोहम्मदी के नाम पर बाहर निकलते हो, ना नमाज की तुम्हें फिक्र है, ना अजान की तुम्हें कदर है, कुछ नहीं है। याद रखो ये मोहब्बत के गलत नारे हैं। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रास्ता जाम करने, बैंड बाजे बजाने के लिए कतान इजाजत नहीं दी है, ये सब हराम है। नबी के नाम पर, रिसालत के नाम पर, नबुवत के नाम पर, मोहब्बत रसूल के नाम पर तौहीन रसूल है, याद रखो। नबी की इताअत हो, और इताअत और फरमाबरदारी हम नहीं करेंगे हमारे आमाल बर्बाद हो जाएंगे। अल्लाह ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह वअतीउर्रसूल वला तुबतिलू अमालकुम, सूरह मुहम्मद ने अल्लाह ने फरमाया ऐ ईमान वालो तुम अल्लाह उसकी रसूल की इताअत करो और अपने आमाल को बर्बाद ना करो। अल्लाह उसके रसूल की इताअत ना करना आमाल को बर्बाद करने के बराबर है। अल्लाह उसके रसूल की इताअत ना हो, नबी की मुखालफत करोगे, अल्लाह का अजाब आएगा, मुसीबतों में, तकलीफों में, आजमाइशों में मुब्तला कर दिए जाओगे। अल्लाह ने सूरह नूर की आयत नंबर 64 में फरमाया फलयहज़रिल्लज़ीना युखालिफूना अन अम्री, उन लोगों को डरना चाहिए जो नबी के बातों की मुखालफत करते हैं, अन तुसीबहुम फितना, कहीं वो फितने में मुब्तला ना हो जाए, या दर्दनाक अजाब से दो चार ना कर दिया जाए। आज मुसलमान फितने में मुब्तला है, अजाबात से दो चार है, जरा टटोल के देखे कि हमने नबी की मुखालफत की है जिसकी वजह से यह हालत दुर्गत हुई है। हाजरीन, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुकूक में से यह भी है कि नबी को इमाम आजम तस्लीम किया जाए। इमाम आजम कौन है? नबी है। शबे मेराज में सारे नबियों की इमामत किसने करवाई? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इमाम आजम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तस्लीम करो। जब नबी की बात आ जाए, अपने इमामों के, बड़ों के, बुजुर्गों के, अपने आदात अतवार, अपने कल्चर और अपने रस्म रवाज, घर बार के कानून सब छोड़ो और नबी को तस्लीम कर लिया करो। ये नबी पर ईमान, नबी की मोहब्बत और नबी की इताअत का ये तकाजा है कि नबी को सबसे बड़ा हाकिम तस्लीम किया जाए, इमाम तस्लीम किया जाए। नबी के हुकूक और अदब
में से नबी का जो फैसला आए उसको मान ले, अगर आप ना मानेंगे तो अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला ने सारे कुरान में कहीं भी अपनी जात की कसम नहीं खाई है। अल्लाह ने सूरज चांद सितारे सैारे सब की कसम खाई, एक जगह पर खुद अपनी जात की कसम खाई है। एक जगह नबी अल्लाह ने अपनी जात की कसम खाई, और वो कौन सी जगह, जहां पर नबी को हाकिम और इमाम आजम तस्लीम करने की बात आई। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला ने सूरह निसा की आयत नंबर 65 में फरमाया, फला व रब्बिक, लोगो याद रखो तुम्हारे आमाल काबिल कबूल नहीं है। फला व रब्बिक, तुम्हारे रब की कसम, यानी अल्लाह खुद अपनी कसम खा कर कह रहा है, और सारे कुरान में वाहिद मकाम है जहां पर अल्लाह ने अपनी कसम खाई खुद से, कहा कि वह रब्बिक ला युमिनून हत्ता युहक्किमूका फीमा शजरा बैनहुम, ये दुनिया वाले ईमानदार उस वक्त तक नहीं हो सकते हैं जब तक अपनी आपसी इख्तलाफी मामलात में नबी को हाकिम तस्लीम ना करे। हत्ता युहक्किमूक, ऐ नबी आपको हाकिम इमाम तस्लीम ना करे। फीमा शजरा बैनहुम और नबी आपने जो फैसला सुना दिया उसके बारे में दिल में हर्ज महसूस नहीं करते हैं, सर तस्लीम खम करते हैं, वो सल्लम तस्लीमा तस्लीम करते हैं, नबी ने कह दिया सो बात बात हो गई। सहाबे किराम की जिंदगी में आपको कितनी मिसालें मिलेगी, एक साहबी के काम पे आवाज पड़ी इजलिस बैठ जाओ, बस वहीं बैठ गए। ये इताअत और फरमाबरदारी देखो, नबी को हाकिम मानने मानने का जो तरीका देखो, ये पता नहीं किसको कहा था वहीं बैठ गए। साहबा ने नबी को देखा कि नमाज की हालत में जूतियां निकाल दी, सारे साहबा ने जूतियां निकाल दी, क्यों किस वजह से मालूम नहीं, नबी को हमने देखा हमें करना है। अल्लाह अकबर, क्या इताअत और फरमाबरदारी देखो, और खास तौर से ये इताअत और फरमाबरदारी की ऐसी मिसाल है, हम कहते देखेंगे सोचेंगे अभी उम्र क्या है बाद में देखा जाए। ये हजरत हनजला रदी अल्लाह ताला अन्हु है, शादी हुई पहली रात में नई नवीली दुल्हन के साथ हैं, अल्लाह रसूल की तरफ से ऐलान हुआ अल्लाह के रास्ते में निकलो निकलो निकलो, आवाज कान से टकरा गई कि नबी ने कहा निकलना है। इतनी देर भी गवारा नहीं है कि गुसल करके पाक होके निकले, अगर ताखीर करो अल्लाह को क्या जवाब देना है। अल्लाह अकबर, उसी हालत में निकल गए और जाके जामे शहादत नोश फरमा लिए। जब लाशों की तलाशी ली गई, साहब इकराम ने देखा कि हजरत हनजला रदी अल्लाह ताला अन्हु की लाश भीगी हुई है, भीगी हुई है। साहब इकराम ने अल्लाह के रसूल से पूछा कि क्या मामला है, इनकी लाश क्यों भीगी हुई है, तो नबी ने फरमाया इनको गुसल की जरूरत थी, इतनी देर गवारा नहीं किए कि गुसल करके आए, अल्लाह ने इनकी अदा से अल्लाह इतनी इनकी अदा को इतना पसंद किया कि अल्लाह ने फरिश्तों को भेजा जाओ जाकर मेरे इस बंदे को गुसल देकर आओ। अल्लाह अकबर, इसलिए उनको गसीलुल मलाइका कहा जाता है कि फरिश्तों ने उनको गुसल दिया है। अल्लाह अकबर, शादी बिया एक अजीम मामला होता है, लेकिन उसके सिलसिले में भी साहब इकराम ने क्या इताअत फरमाबरदारी की मिसाल दी है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी जिनका नाम है दाहिर, देहाती सहाबी है, देखने में बहुत खूबसूरत नहीं है, गरीब है, लेकिन प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे बड़ी मोहब्बत करते थे, अपनायत थी। एक दिन कहा दाहिर शादी करोगे, कहा कि अल्लाह के रसूल मुझसे कौन ब्याह करेगी, कौन मुझे रिश्ता देगा, कहा कि मदीने के फुला घर में जाओ, उनके घर में लड़की है, सलाम सुनाओ मेरा, मेरा सलाम सुनाने के बाद उनसे कहो कि नबी ने कहा आपकी बेटी का रिश्ता मुझसे करने के लिए। वो गए, सही वाकया, और बुलाए घर से, वालिद मोहतरम बाहर आए, कहा कि अल्लाह के रसूल ने आपको सलाम सुनाया, अल्लाह के रसूल ने सलाम सुनाया मुझे, कहा कि हाँ, दिल बाग बाग, कहा कि आगे भी एक बात है सुन लीजिए, क्या है, फिर कहा कि आपकी बेटी का रिश्ता मुझसे करने के लिए, ऊपर से नीचे तक देखकर और खामोश हो गए, यानी आगे पीछे होगी, इनके साथ बेटी का रिश्ता करना है, कहा कि जरा मशवरा करके बताते हैं, अब बाद में आइएगा। घर से बेटी ने आवाज देते हुए कहा अब्बू जान के आपने सुना नहीं, फलयहदरिल्लदीना युखालिफूना अन अमरी, नबी के हुक्म की मुखालफत मत करो, अजाब आएगा, फितने में मुब्तला हो जाओगे,
नबी ने कहा और आप कह रहे हैं कि सोचेंगे, मशवरा करेंगे, बिल्कुल नहीं, फौरन कबूल करो। अल्लाह अकबर। बेटी के झिझुरने पर उन्होंने कहा कि ठीक है, मैंने रिश्ता दे दिया। अल्लाह अकबर। नबी के पास आए शादी करने के बाद, नबी ने दुआ दी, अल्लाह तुम्हारे माल में औलाद में बरकत दे। कहा कि उसके बाद अल्लाह ने मुझे इतनी दौलत दी और दोनों मियां बीवी इतनी उल्फत और मोहब्बत के साथ रहने लगे, सारे लोग हम पर अश करते थे, रश्क करते थे, जोड़ी हो तो ऐसे होना चाहिए। नबी की इताअत करो, अल्लाह अकबर, इसमें खैर है, इसमें बरकत है। हर एतबार से अल्लाह तबरक ताला ने खैर और बरकत रखा है। अल्लाह के रसूल की इताअत और फरमाबरदारी, आज मुसलमानों में इसी की कमी है। कहाँ है इताअत और फरमाबरदारी, बताओ। अब अगर इताअत और फरमाबरदारी होती, नबी से मोहब्बत का सबसे बड़ा तकाजा यही है कि नबी से कमा हक्का हो, मोहब्बत हो। अल्लाह अकबर। साहब इकराम खजूर खा रहे हैं, अल्लाह के रसूल की तरफ से ऐलान हुआ, चलो बाहर निकलना है, फौरन छोड़ दिए, इतनी देर भी गवारा नहीं कि भाई चलो इतनी खजूर है खा लेते हैं। कहा कि नहीं, चलो आगे बढ़ना है। नबी के इसमें शराब अरब के लोगों की घुट्टी में पड़ी हुई थी, शराब की इतनी आदत थी, पानी से बढ़ के वो शराब पिया करते थे। हाँ, इतनी आदत थी। आज हमारी आदत है, अतवार है, बीड़ी सिगरेट पान करा गुटखा फुला फुला। हाँ, नबी की बात आती फिर भी हम छोड़ते नहीं है। देखो, शराब की हुरमत का ऐलान हुआ, शराब हराम हो गई, लिसाने नबुवत ने कहा कि शराब हराम हो गई है। अल्लाह अकबर। लोगों ने गिलास में लेकर होठ में लगा रखा था, निकाल दिया, मुंह में है कुल्ली कर दिया, और घरों में थी शराब बहा दिया। ये नहीं सोचा ये घोट है, पी लेते हैं फिर बाद में नहीं पिएंगे, ये गिलास पी लेते आइंदा नहीं पिएंगे। नहीं, नबी की बात आई, वो इसल्लिम तस्लीमा, फौरन सरे तस्लीम खम कर दी। अल्लाह अकबर। और मदीने की गलियां बह पड़ी। ये सहाबा इकराम की इताअत फरमाबरदार की मिसालें हैं मेरे भाइयों। अल्लाह ने यूं ही सहाबा इकराम को नहीं चुना, हजारों मिसालें आपको मिल जाएगी नबी की, नबी से मोहब्बत और नबी की इताअत के ताल्लुक से। हाजरीन, ये बहुत अहम चैप्टर है। आज हम नबी की इताअत और फरमाबरदारी से काफी दूर हैं। देखो, नबी की जात को हमने ले लिया है, नबी की बात को हमने भुला दिया, तो इंशाल्लाह इसको यहीं पर खत्म करते और आगे हम मालूम करेंगे कि नबी की जात और बात दोनों से कैसे मोहब्बत करना और इताअत कैसे होनी चाहिए। दुआ कीजिए रब्बुल आलमीन से, अल्लाह तबरक तआला हमें और आपको प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लगकर, कमा हक्का हो, उनसे मोहब्बत करके उनकी इताअत और फरमाबरदारी की तौफीक अता फरमाए। आमीन। सुभानकल्लाहु व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सल्लल्लाहु अलैहि नबी मुहम्मद।